हे अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, हेलो, जय भीम, सत श्री अकाल। ऐसे ठीक होंगे। वेलकम टू न्यू व्लॉग। तो मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ रेसिपी। तो ये है वाल पापड़ी की रेसिपी। तो अम्मी बना रही थी, सोचा है वीडियो शूट करके डाल ही दूँ। तो इसमें क्या करना है, सबसे पहले आपको टोप रख के उसमें तेल गरम करने रख देना है। फिर इसके अंदर आपको कांदा टमाटो कट करके उसके अंदर नमक, मिर्ची, हल्दी, धनिया पाउडर, अपने सादे मसाले ऐड करना है और उसको तेल में छोड़ देना है। और फिर उसको थोड़ा सा सौते करना है आपको। फिर उसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर से फिर से चम्मच चलाना है, फिर जल ना जाए इसके लिए 2-3 बार चलाने के बाद 2 मिनट उसको छोड़ देना है ऐसे ही। फिर उसके बाद आपको डालना है इसमें वाल पापड़ी और बटाटे। आप डालते होंगे तो आपकी मर्ज़ी, वरना स्किप भी कर सकते बटाटे। तो फिर ये डालने के बाद फिर से चम्मच चलाना है कि वो थोड़ा सा मतलब मिक्स हो जाए। फिर उसके बाद आपकी भाजी तैयार।